शायद आप सभी के पेट में भूख लगने पे तरह तरह की आवाज होने लगती है। ये काफी बार हमारे साथ होता तो है, मगर हम इसे उतना महत्व नहीं देते और या तो कुछ खा लेते हैं या फिर कुछ काम में लग जाते हैं। मगर क्या आपको पता है कि जोर की भूख लगने पे ऐसी अजीबोगरीब आवाजें क्यों आती है? अगर नहीं तो हम बताते हैं आपको। भूख लगने पे आपके स्टमक के अंदर जो डाइजेस्टिव मसल्स है, जो आपके खाए हुए खाने को पचाने में मदद करते हैं, वो सिकुड़ जाते हैं। ऐसा करके वो आने वाले खाने के लिए प्रिपेयर होते हैं और इस सिकुड़ने की आवाज ही आपको आती है। लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि खाने के बाद भी कुछ देर तक वो सिकुड़ते रहते हैं, मगर तब हमको ज्यादा आवाज नहीं आती, क्योंकि हमने जो खाना खाया वो उस आवाज को एब्जॉर्ब कर लेते हैं।